तुर्कमान गेट हिंसा मामले में पत्थरबाजी की घटना को लेकर दिल्ली पुलिस ने एक्शन अब अपना तेज कर दिया। वहीं आज जुम्मे की नमाज को देखते हुए दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट नजर आई। फैज़े इलाही मस्जिद के आसपास भारी पुलिस बल की तैनाती भी आज देखने को मिली है। इस पूरी साजिश में कितने किरदार हैं और कौन मास्टरमाइंड है, दिल्ली पुलिस इसकी जांच में इस समय जुटी हुई है। वहीं दिल्ली पुलिस भड़काऊ पोस्ट शेयर करने वाले यूट्यूबर सलमान की तलाश कर रही है, जिसने कथित तौर पर अफवाह फैला करके भीड़ जुटाई। इस मामले में अब तक 12 उपद्रवियों को अरेस्ट किया गया है। मामले में 30 हजारी कोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई हुई और इस दौरान अदालत ने 8 आरोपियों को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भी भेज दिया है। दिल्ली पुलिस ने तुर्कमान गेट पत्थरबाजी मामले में सुल्तानपुरी निवासी मोहम्मद इमरान नाम के एक और आरोपी को अरेस्ट किया और ये इस केस की पहली ऐसी गिरफ्तारी है जिसमें आरोपी ना तो तुर्कमान गेट का रहने वाला है और ना ही चांदनी महल इलाके का ही है। इमरान से लगातार पूछताछ हो रही है। जांच का जो मुख्य फोकस है वो इस बात पर है कि वो रात के वक्त तुर्कमान गेट इलाके में किसके कहने पर पहुंचा और उसे वहां पर बुलाने वाला आखिर कौन था। दिल्ली पुलिस को इस बात का शक है कि हिंसा के पीछे किसी संगठित साजिश की भूमिका हो सकती है। इस घटना में कुछ इन्फ्लुएंसर्स का नाम भी अब सामने आया है। तो कुल 10 सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनकी तलाश इस समय पुलिस कर रही है। इन्हीं में एक नाम है यूट्यूबर सलमान का, जिसकी पुलिस को तलाश है। यूट्यूबर सलमान सोशल प्लेटफॉर्म पर काफी एक्टिव है और कथित तौर पर वीडियो ऑडियो मैसेज शेयर करके लोगों को मस्जिद के पास इकट्ठा होने के लिए कह रहा था। उसने अफवाह फैलाई कि मस्जिद गिराई जा रही है, जिससे माहौल गर्मा गया। पुलिस कई टीमों के साथ उसकी तलाश में छापे मार रही है और जल्द नोटिस भेज करके पूछताछ करेगी। सलमान पर कई गंभीर आरोप भी हैं। इसमें सोशल मीडिया पोस्ट से लोगों को भड़काना, भीड़ जुटाना और शांति भंग करने की कोशिश करना शामिल है। जांच में यह भी पता चला कि हिंसा अपने आप नहीं भड़की, बल्कि सुनियोजित साजिश पूरी तरीके से लग रही है। सलमान के अलावा कुछ जो लोकल प्रभावशाली लोग हैं वो भी इस समय संदेह के घेरे में हैं, जिन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप्स में मैसेजेस फॉरवर्ड करके भीड़ इकट्ठा करने में मदद किया। तो कुल 10 सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की लिस्ट भी तैयार हो चुकी है, जिनके पोस्ट स्कैन अब हो रहे हैं, जबकि सीसीटीवी और वीडियो फुटेज से 30 से ज्यादा उपद्रवियों की भी पहचान हुई है। 12 लोगों को हमने अरेस्ट किया है और इन्फ्लुएंसर्स का भी हमने आइडेंटिफाई किया है। अब हमारा सोशल मीडिया टीम ने इसको एनालाइज किया, 1-2 लोगों को सीरा डाउन किया जिन्होंने मतलब प्रोवोक किया लोगों को। तो वी आस्क्ड देम टू जॉइन इन्वेस्टिगेशन। तो अभी 2 लोग जो डाउटफुल थे उनको इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने के लिए बोला, दे हैव नॉट जॉइंड, सो वी विल टेक नेसेसरी लीगल एक्शन। सलमान नाम के सामने आ रहा था सर, उनको क्या नोटिस हुआ है क्या? अभी ऐसा ना उनको नोटिस नहीं सर्व हुआ, बट उनकी जो वीडियोस जो आया है वो अभी एग्जामिन कर रहे हैं। तो देयर आर मल्टीपल एलिगेशंस अगेंस्ट हिम। तो तुर्कमान गेट हिंसा में की पुलिस ने 5 चेहरे ऐसे हैं जिनको रडार पर ले लिया है, जिसमें अली, सलमान, खालिद मलिक, सरफराज मियां और एमन रिजवी। इन पर सोशल मीडिया के जरिए अफवाह फैलाने, भीड़ जुटाने और माहौल को बिगाड़ने के गंभीर आरोप लगे हैं। पहला नाम है अली का, जिसने सोशल प्लेटफॉर्म पर भड़काऊ वीडियो पोस्ट किया। कथित तौर पर मुसलमान जागो और मस्जिद गिराने की अफवाह फैलाने की बात कही गई। दूसरा नाम है सलमान का, यूट्यूबर जिसने माहौल बिगाड़ा। जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया कि यूट्यूबर सलमान ने सोशल मीडिया के जरिए लोगों को इकट्ठा होने की अपील की। तीसरा नाम है इसमें खालिद मलिक का, जो कि अफवाह फैलाने वाला व्यक्ति है। खालिद मलिक ने मस्जिद गिराने की अफवाह फैलाई और लोगों से बड़ी संख्या में बाहर निकलने की अपील भी की। चौथा नाम है सरफराज मियां का, जो कि भ्रामक वीडियो बनाता है, प्रसारित करता है और पुलिस की जांच में सरफराज मियां का नाम भी अब सामने आया है। उसने सोशल मीडिया पर भ्रामक वीडियो शेयर किए, जिससे माहौल और बिगड़ गया। पांचवा नाम है एमन रिजवी का, वो महिला जिसने भड़काऊ पोस्ट किए। जामिया निवासी एमन रिजवी भी पुलिस की रडार पर इस समय है। उसने सोशल मीडिया पर भड़काऊ पोस्ट किए, जिससे भीड़ को उकसाने में मदद मिली। वहीं तुर्कमान गेट केस में एक नया वीडियो भी जारी हुआ है। दिल्ली पुलिस ने ये जो वीडियो है वो जारी किया और बताया जा रहा है कि बुलडोजर कार्रवाई से पहले का ये वीडियो है। दिल्ली पुलिस की तरफ से अवैध निर्माण गिराने की ड्रोन तस्वीरें भी जारी हुई। दिल्ली पुलिस की तरफ से 2 वीडियोज हैं जो जारी हुए हैं। पहली तस्वीर जो है वो कार्रवाई से पहले की है कि किस तरीके से अवैध कब्जा किया गया और उसके बाद ध्वस्तीकरण के बाद वहां किस तरीके की तस्वीर नजर आई, इसका भी वीडियो जारी हुआ। 2 तस्वीरें आप देख रहे हैं, एक तस्वीर पहले की है, एक तस्वीर बाद की है।
वहीं आज जुमे की नमाज के वक्त तुर्कमान गेट का जो पूरा इलाका है वो छावनी में तब्दील नजर आया। वहीं मलबा हटाने का काम भी हो रहा है, शांति बनाए रखने की अपील हो रही है, अमन कमेटी के साथ बैठक में भी है। अब पुलिस ये कह रही है कि किसी भी तरीके की जो अफवाह है या उकसावे की कोशिश है उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ग्राउंड पर मौजूद हमारे संवाददाता वरुण जैन ने इस वक्त क्या हालात है उसका जायजा लिया है, आपको देखना चाहिए। फैज़े इलाही मस्जिद में जुम्मे की नमाज शांतिपूर्वक अदा की गई। आप देख सकते हैं इस वक्त हम फैज़े इलाही मस्जिद के बाहर ही मौजूद हैं। वहाँ पर आपको कुछ लोगों की हलचल नज़र आ रही है। हालांकि आज शुक्रवार को जुम्मे की इस नमाज में ज़्यादा भीड़ नहीं पहुँची, बहुत कम लोग थे जो यहाँ पर पहुँचे और शांतिपूर्वक नमाज को अदा किया। आपको दिखा दूँ आसपास की जगह का नज़ारा कि अभी भी यहाँ पर जो डिमोलिशन के बाद मलबा हटाने की जो कवायद है वो अभी भी जारी है। ट्रक खड़े हुए हैं। प्रशासन ने पुख्ता इंतज़ाम किए थे सिक्योरिटी के, क्योंकि प्रशासन मामले की संवेदनशीलता और गंभीरता को अच्छे से समझता है। जुम्मे की नमाज में जब भीड़ यहाँ पर पहुँचे तो कोई किसी तरीके की गड़बड़ी ना फैलाए, उसको लेकर ये पूरे पैरामिलिट्री फोर्स के इंतज़ाम किए गए थे। 10 सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को पहचान की गई है, जिनको नोटिस भेजा जा रहा है, जिनसे पुलिस पूछताछ करेगी कि आखिरकार उन्होंने क्यों उस दिन जो मिस इन्फॉर्मेशन थी, गलत जानकारी, वो सोशल मीडिया पर डाली। पुलिस इस बात की जांच करना चाहती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जानबूझकर गलत मकसद से इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन थी उसको स्प्रेड किया गया, कहीं इसके पीछे कोई बहुत बड़ी साजिश तो नहीं है। सलमान नाम का भी एक शख्स है जिसको पुलिस ने नोटिस दिया है। कई लोगों से पूछताछ की जा चुकी है। 12 लोगों को गिरफ्तार कर उनको जेल भेजा जा चुका है और अब पुलिस की अलग अलग टीमें, जिनमें साइबर यूनिट भी है, उन सभी वीडियोस को अच्छी तरह खंगाल रही है, जिससे उन बाकी पत्थरबाजों की भी पहचान की जा सके। ड्रोन और दूसरे इक्विपमेंट के ज़रिए इलाके में वीडियोग्राफी कराई जा रही है, जिससे शांति बहाली इलाके के अंदर बनी रहे। कैमरामैन शिवली के साथ वरुण जैन, भारत 24, दिल्ली। अब इसमें दिल्ली पुलिस का दावा है कि पत्थर और कांच की बोतलें फेंकने में 150 से 200 लोग शामिल थे। दिल्ली नगर निगम के डिप्टी कमिश्नर कुमार ने ये स्पष्ट किया कि कार्रवाई के दौरान तकरीबन 36,000 वर्ग फुट अतिक्रमण हटाया गया। इसमें एक डायग्नोस्टिक सेंटर, एक बैंक्वेट हॉल और 2 चारदीवारी शामिल थी। ये भी साफ किया गया कि किसी भी तरीके का मस्जिद जिसे नुकसान नहीं पहुंचा और अब इस पूरे मामले में साजिश की आशंका भी गहराती जा रही है। फैज़े इलाही मस्जिद की मैनेजिंग कमेटी ने यह दावा किया कि जिस जमीन पर कार्रवाई हुई वो 100 साल से ज्यादा पुरानी नोटिफाइड वक्फ संपत्ति है। कमेटी के जनरल सेक्रेटरी मतलूब करीम, मस्जिद की तरफ से पैरवी कर रहे वकील इरशाद हनीफ और वक्फ बोर्ड की वकील फरहत जहान रहमानी से बातचीत के बाद पता चला कि पूरा मामला कागजों की वजह से उलझा हुआ है।